वहाँ चलते हैं। नहीं मैं नहीं जाऊंगा। क्या हो गया? मम्मी मेरा सर बहुत दर्द हो रहा है, मुझे कहीं नहीं जाना, हम घर चलेंगे प्लीज। तो छोटे से अभी कौन सा सर दर्द हो रहा है आपको? ज्यादा सर दर्द होगा डॉक्टर के पास इंजेक्शन लगाने चलते हैं। इतनी छोटी उम्र में सर दर्द हो सकता है बच्चे को, और क्लियरली बच्चा अगर अपने कान पे हाथ डाल रहा है तो कुछ उसको ऑडिटरी ओवरलोड हो रहा है। हमको इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, डॉक्टर को दिखाना चाहिए, और रिपीटेडली अगर कोई मेडिकल कंसर्न नहीं आ रहा है बच्चे के हेडेक का तो उसे फर्दर चेक कराइए, एक डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट के पास जाइए और अंडरस्टैंड करिए कि आपके बच्चे को सेंसरी ओवरलोड क्यों हो रहा है जिसकी वजह से आपके बच्चे को हेडेक्स हो रहे हैं।